खत बनाओ यार, खत। बैक साइड में मार। अच्छा भाई, बात सुनो, बात सुनो। मुझे दो बजे आप शावर मुझे दो जी। आज ऐसा ना, जब कोई ग्राहक आएगा ना तो उसके साथ करते हैं प्रैंक। अच्छा ठीक है, हाँ प्रैंक करना है। और मैं स्नीजिंग प्रैंक करूँगा, ठीक है ना? ठीक है, उसके साथ लगाते हैं शुगर। अच्छा, देखते हैं कितनी देर में कोई ग्राहक आता है। ठीक, अच्छा। अभी तक कोई आया नहीं है, अभी तक। भाई तो लोग कपड़ा देंगे यहाँ गई कटिंग करो भाई। आज बड़ी सेहत खराब है यार, तभी जुकाम लग गया। सर्दी में सुबह बाइक पे आया, जुकाम लग गया। सुबह सुबह बहुत बहुत छींकें आ रही हैं आज बहुत। क्या पता यार कितने लोग टिश्यू दे यार। रात को जुकाम लग गया आज। कौन लगे दिमाग में? तो वैसे ही शुरू कोई नहीं आता। बहुत जुकाम लगा, जुकाम लग गया जी। मुंह पे हाथ रख के छींको। रखा है भाई, टिश्यू रखा है। बहुत सख्त काम लगा आज, सेहत खराब है सारा मुंह पे जो है। क्या यार भाईजान? जी जी, ये इधर मुड़ के बस आप जो है ना छींक रहे हो। जुकाम लगा है सर बहुत। ये क्या है ये? माजरत जनाब, जुकाम लगा हुआ काफी आज, सर्दी की वजह से जुकाम लगा। सर्दी भाई, सर्दी सर्दी है तो यार घर पे रहो। जल्दी मुकाओ यार काम, तबीयत खराब है। जी हमने अपना काम पूरा करना जब भी होना है तो। एक मिनट सब्र तो करें यार, सब्र तो करें यार। वो तरीका होता है यार। ये देखो यार, क्या यार बीमार बंदा है, बताया आपको यार कि वो सेहत खराब है तो आप उठ के मारेंगे ऐसे भी किसी को? क्या कर रहा है ये? माधव जनाब बैठे, सेहत खराब है, आपको बताया भी है सेहत खराब है वो, तो आप बैठे हैं तशरीफ रखें। आप नहीं हो तो कोशिश करूंगा, आप नहीं होगा। जल्दी करो यार, काम खत्म करो यार, काम का मूड खराब हो जाए। अच्छा एक मिनट यार, क्या हो गया यार? एक मिनट सब्र करो, मारते किस बात पे हो? सेट नहीं आई, किस लिए मार? तेरी मैं ठीक करता हूँ। पता नहीं कहाँ से उठ के आ जाते हैं यार। कम से कम इनको बताओ ना यार,
भैया माजरत फोन की सेहत खराब है। तुम किस लिए माजरत कर रहे हो यार? यार उनकी सेहत खराब है। चलो यार पहले इनका काम सेहत करो। खराब, इसको डॉक्टर के पास लेके जाइए, पीछे अली इमरान काम कर। बाहर लेके जाओ ओ यार। भाई कर रहे हैं ना उनका काम। बैठे सब बैठे, इजीली बैठे। पहले इनका काम खत्म करो यार। इजी हो। अच्छा सर बैठे, सर बैठे। एक मिनट यार, एक मिनट यार। खैर आप बैठ रहे बैठ जाओ, इजी हो। साहब ये यार सेहत खराब है मेरी। वो तबीयत खराब है ना भाईजान, आप भी घर पे रहा करें। अगर तबीयत खराब हो तो बंदा बस सर गलती हो गई, आज आ गया। पता नहीं कैसे कैसे लोग उठ के आ जाते हैं बीच में। सर बैठे, कोई बात इजी हो, नहीं। इजी हो। हमने इस तरह से ना मास्क वगैरह पहन के आया करें। ये मुतअद्दिद अच्छा, बीमारी होती है। ठीक है ठीक है सर। उसे हटते जाओ। ठीक है, कम कर। अरे मुड़ जाते हैं। तो सी अच्छा वहां पे कैमरा लगा। सबर करो यार, एक मिनट सबर तो करो। ओ बस सबर करो यार। ओ खैर है बस भाईजान, आप भी उस साइड पे नहीं। झगड़ा झगड़ा किस बात का कर रहे हैं यार यार? ठीक उस साइड पे मार देना। खैर है, चलिए आप बैठे। चलो बुजुर्ग बंदा है, कोई बात नहीं। आप मैं इस साइड में, अच्छा इस साइड पे कर रहे हैं। टिश्यू दो यार। ठीक है उस साइड पे मारे। यार टिश्यू दो यार, टिश्यू दो। ये टिश्यू है। चलो अभी सर आप बैठे। और नहीं, मैं बाल ही नहीं कटवाता। नहीं कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। बस वो गलती से हो गया। वो बस गलती से हो गया। आगे से नहीं करेंगे। आगे से नहीं भैया करना है ऐसा काम, ठीक है यार, ठीक है। क्योंकि हमारा गाहक खराब हो जाए। आपका काम है ना यार, अपने गाहक गाहक को थोड़ा गाइड किया करें यार। गाहक तो गाइड करते हैं, आप गाहक सारे एक ही जैसे होते हैं। आप बताइए। सर नहीं सर मेरे खांसी होनी इधर कर लें, वो फिर बहुत डांटेंगे डांटेंगे। यार इसको पागल खाने दाखिल करो यार। ठीक मारे। इसको पागल खाने दाखिल कराओ यार। क्या भाई, क्या हुआ? नहीं, अभी तो उस तरफ आपको ठीक मारी आपने। थोड़ा सा- यहाँ पे ये चीटे किधर से आई हैं? ये देखें। कोई से पानी मारा भाई, होगा। आप उस तरफ ठीक मार दो ना, इधर जरूरी मारनी है। कोई से पानी मारा होगा ना। तो पानी नहीं यार, तुम्हारी स्नीजिंग ईचिंग है सारी। नहीं पानी मारा है इसने, छोटा अच्छी पानी। भाई नहीं करें, हमारा गाहक खराब होता है। कस्टमर हमारा खराब। यार वो आप बात- बैठे। बैठे हैं, बैठे आप हैं। बैठे। मेडिकल स्टोर वाले कह रहे थे यार दवाइयाँ नहीं बिकती, तो उस गाँव मुझे है, तो चलो थोड़ा थोड़ा खैर उबर। यार आप- ठीक है। ग्लास में ना अंदर डाल लें, नहीं नीचे। तो नाल नाल सेटिंग भी करी जाओ ना वाला। है डॉक्टर साहब, टिश्यू डाल। ना हो अगर कोई बाज ही ना हो उनसे। ये देखें। अच्छा ये क्या कर रहे हैं जी? इधर इधर आप करें। माजरत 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 माजरत। क्या करूं यार, बहुत ओ यार एक मिनट सबर करो यार, एक मिनट। ओ यार मजाक करो ना यार, मजाक करो। वो देखो, वो कैमरा लगा हुआ है। वो प्रैंक कर रहे थे आपके साथ, वो देखिए कैमरा लगा हुआ है यार। लगा हुआ। मारने की यार जगह। कैमरा लगा हुआ यार, जला दिया मुझे कल से यार। नहीं मजाक कर रहे हैं, कैमरा लगा हुआ है। कैमरे की मजाक तरफ कर लगा रहे के कैमरा लगा चालू है कर- चालू कर दें। हाथ हिलाते हुए लोग आपको प्रैंक कर रहे थे, आपको देखें। आप साथ में ये बोलेंगे साकिब बेग व्लॉग्स को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम। बेग व्लॉग को
सब्सक्राइब करें आपकी वीडियो इस्तेमाल करते जी जी करिए थैंक यू जनाब, बहुत शुक्रिया। अभी ठीक नहीं मानेंगे ये Please subscribe, like, and share.